मैं कदो में जाम बस यूँ ही जलक जाया करते हैं और होते हैं वो लोग अक्सर दिल के काले जो मैं फिलों में बैठ कर वफा की बाते किया करते हैं तो शुरू आते किस्से से करते हैं तो आव बैठो आज किस्सा तुमैं इश्का सुनाते हैं हम बरबाद कैसे हुए ये बातें तुमहें थोड़ी डीटेल में समझाते हैं और दास्ताएं थोड़ी लंबी चलेगी फुर्चस से सुनपाओगे ना जख्म जो इस दिल को मिले हैं घाओ वो सभी गिन पाओगे न कि दास्ता ये थोड़ी लंबी चलेगी फुर्सत से सुन पाओगे न जख्म जो इस दिल को मिले हैं घाओ वो सभी गिन पाओगे न और कहानी जो शुरू होगी तो फिर बीच में ना रोखना गिरे जो आख से आ कि घाओ तो हैं गेरे दिल पर पर इने सिल्ने वाला कोई नहीं और चीतियां सांसे भी मेरी बस सुनने वाला कोई नहीं और तुम जो सुनने आये हो तो क्या एरादे हैं तुमारे महबत भी जिंदा है हमारी तो बस अभी किस्से काानियों के सारे और सुनके जाओगे जो दास्ता हमारी दो बाहर किसी से इसका जिक्र मत करना और बताएंगे तुम्हें ये किस्सा हुरा तुम स्पोईलर्स की फिगर मत करना कि तुम स्पोईलर्स की फिगर मत करना मेरे पैमानों का सबब तू नहीं है सबब का माइना होता है हिंदी में कारण कि मेरे पैमानों का सबब तू नहीं है अगर मैं ऐसा कहूं तो ये भी तो सच नहीं है और माना तब से पीना शुरू किया है जब से तू गई है कि हां माना तब से पीना शुरू किया है जब से तू गई है पर मेरे पीने की एक लौती वजा मेरे यारों की यारी रही है लाएन है ना के यारी है यारी निभानी पीले पीले और हाँ पी लेता हूँ दोस्तों के कहने पर क्यों हाँ अब पी लेता हूँ दोस्तों के कहने पर वो क्या है ना तेरे जाने बाद आप कोई रोकने वाली जो नहीं है और लोग पीते हैं मौसम के हिसाब से गर्मियों में विस्की तो सर्दियों में रम और अब चल रहा है दिसंबर अब चल रहा है दिसंबर तो हम उठा लाते हैं Old Mom जब भी याद आते हैं तेरे गम और ये लड़का बाइस साल का दुबला पतला लड़का और ये लड़का जो नहीं जानता था बीयर और विस्की के बीश का फर्क ये लड़का जो नहीं जानता था बीयर और विस्की के बीश का फर्क होती है epiphyz bhi daaru जिसे बच्छमन में था ये भर हम अज कर देता है गटा गट Chinese pack ख़तम और पी लेते हैं दिल हलका करने के लिए कि पी लेते हैं दिल हलका करने के लिए हो क्या है ना लड़के हैं टो क्या है ना लड़के हैं रो रो कर जमाने को नहीं बता सकते कि कितने सताय हुए हैं हम कि कितने सताय हुए हम तो है कि मैं उसके बारे लिखना नहीं चाहता मैं उसके बारे लिखना नहीं चाहता पर मेरे जहन में उसके सिवा शक्स कोई दूसरा नहीं आता और मेरी हर कहानी, हर गजल, हर शेर, हर नुक्ते में वो है मुझे उसके सिवा याद कुछ और नहीं आता मैं उसको राज रखना चाहता हूँ पर मुझे जूटी हसी के पीछे दर्थ छुपाना भी नहीं आता मुझे उसके सिवा याद कुछ और नहीं आता कहने को वो दूर है मुझसे कहने को वो दूर है मुझसे पर उसा करीब भी मेरे कोई ना है कहने को वो दूर है मुझसे पर उसा करीब भी मेरे कोई ना है और वो दुनिया के लिए चाहे जैसी हो और वो दुनिया के लिए अच्छी, बुरी, सही, गलत चाहे जैसी हो मेरे लिए वो मेरे जहन का आईना है मेरे लिए वो मेरे जहन का आईना है मैं उसके बारे लिखता जरूर हूँ मैं उसके बारे लिखता जरूर हूँ पर पीट पीछे कभी उसकी बुराई नहीं की कि मैं उसके बारे लिखता जरूर हूँ पर पीट पीछे कभी उसकी बुराई नहीं की और कोई पूछता है जो बारे उसके और कोई पूछता है जो बारे उसके तो बस हलका सा मुस्कुरा देता हूँ पर नाम लेकर मैं फिलो मैं कभी उसकी रुसवाई नहीं की कभी उसकी रुसवाई नहीं की और हाँ मैं मानता हूँ, मैं मानता हूँ, मैंने बोला था उसे, कि मैं उसके बारे कभी नहीं लिखूँगा, वो जाएगी जिस दिन छोड़ कर मुझे, उसके बाद फिर उसे कभी नहीं लिखूँगा, कि हाँ मैं मानता हूँ, मैंने बोला था उसे, कि उसके बारे कभी नही लिखूँगा, वो जाएगी जिस दिन छोड़ कर मुझे, उसके बाद फिर उसे कभी नहीं दिखूँगा, और ये इस गजल का आखरी शेर है, ये इस गजल का आखरी शेर है, I promise, इसके बाद उसके बारे फिर कभी कुछ नहीं लिखूँगा, कभी कुछ नहीं लिखूँगा मैं बोलता बाद में हूँ जूट पहले कहता हूँ मैं बोलता बाद में हूँ जूट पहले कहता हूँ और मैं चाहे रोकूं जितना खुद को कि मैं चाहे रोकूं जितना खुद को मैं उसके बारे लिखता ही रहता हूँ लिखता ही रहता हूँ कहा किसी शायर ने है क्या खूब कि चाहे कितना भी चाहा लो उनको चले ही जाते हैं महभू जब जाना होता है तो चले ही जाते हैं महभू लड़की है तो बेवफा है कि लड़की है तो बेवफा है अब तलक सारे जमाने से हमने यही सुना है मैं नहीं कहता जमाना कहता है कि लड़की है तो बेवफा है अब तलक सारे जमाने से यही सुना है और यूही नहीं कहता जमाना हसीनाओं को जालिम और यूही नहीं कहता जमाना हसीनाओं को जालिम कुछ तो कसूर इनका भी रहा है कि कुछ तो कसूर इनका भी रहा है और मैंने देखा है अपने दोस्तों को रोते हुए मैंने देखा है अपने दोस्तों को रोते हुए और जब बोलो उसके बारे में कोश्च तो कहते हैं, वो जैसी भी थी, मेरी थी, बुरा मत बोल उसके बारे में, मैंने अक्सर लड़कों को ये कहते हुए सुना है, मैंने अक्सर लड़कों को ये कहते हुए सुना है और ये लास्ट कि गिले हैं तुस्से कई, पर खफा नहीं हूं, और हां माना कि अब तुझे याद नहीं करता, पर भूला भी नहीं हूं, पर भूला भी नहीं हूं